बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, आज 8 जुलाई 2025 का दिन और शाम के 7 बजे हैं। बहुत ही अहम ख़बरें हैं। एक तो दरियाए सिंध में चश्मा जो है वो दरमियाने दर्जे के सैलाब के करीब तर पहुँच चुका है और मज़ीद पीछे बारिशें भी हो रही हैं और तरबेला डैम से लेकर गुड्डू बिराज तक निचले दर्जे का सैलाब है जो कि अब तेज़ी से दरमियाने दर्जे के सैलाब की तरफ बढ़ रहा है और तौसा बराज पर भी 3.5 लाख की पोजीशन बनती नज़र आ रही है। और इसके अलावा नदी नालों में भी शदीद किस्म की तुग़यानी है, जिस तरह से इदारों ने बताया। और इदारों ने यह भी बता रखा है कि जुमे तक ये बारिशों का सिलसिला चलेगा और उसमें कभी वक्फ़ा आएगा और कभी फिर से मुख्तलिफ़ इलाक़ों में स्पेल पेनिट्रेट करेंगे। इसकी भी मैं डिटेल बताता हूँ। और इस वक्त भी एक जो है भारतीय सरहद के साथ गंगा नगर से लेकर और उधर लाहौर से यानी कसूर से लेकर बहावलपुर तक इस पूरी मशरक़ी सरहद के साथ ताकतवर स्पेल है जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में बारिश बरसा रहा है, जिसमें पाकपतन के बहावल नगर के इलाके हैं, साहिवाल के इलाके, या फिर इधर फैसलाबाद मुल्तान के कुछ इलाके, खानेवाल के, व्याड़ी के, लोधरा के। तो बहावलपुर के इन तमाम इलाक़ों में इस वक्त आप वेदर रेडार पर जाकर देखें, नाव पे जाएँ तो आपको पता चलेगा कि इस वक्त कहाँ पर और कितनी बारिश बरसाने का ये सबब बन रहा है। तो गुजारिश है आपसे वही कि मेरे यूट्यूब चैनल चश्मे साकी पर जो नए दोस्त बाब हैं वो इसको सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया जो कर चुके हैं, उनका भी शुक्रिया। न्यू सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। अब ये रात गए तक वैसे ये सिलसिला रहेगा और बाकी जो कल एक और सिलसिला है जो कि जंग चिन्योट फैसलाबाद यही साइड से आएगा और सीधा जाएगा मुल्तान बहावलपुर तक और उसका असर ख़त्म होगा। तो कल 8-9 बजे के करीब शोरकोट, जंग या पीछे फैसलाबाद, चिन्योट इन इलाकों में बारिश होगी और अहमदपुर सयाल भी उसको मिला लें तो खानेवाल, कबीरवाला या आगे मुल्तान की तरफ जाएगा ये 8-9-10 बजे तक। अच्छा, फिर जुमेरात को भी एक सिलसिला है, वो भी बारिश बरसाएगा लेकिन वो इतना ताकतवर नहीं। जुमे को एक सिलसिला है फिर से जो इस यानी बहावलपुर के तो इतने इलाके नहीं आएंगे, लेकिन जनूबी पंजाब के ये इलाके लिया या पीछे कोटदू, मुजफ्फरगढ़, डीजी खान या बक्खर के कुछ इलाके और फिर आगे मुल्तान के कुछ इलाकों में आएगा शोरकोट, जंग वगैरह ये जुमे को। और जुमे की रात को भी एक बारिशी सिलसिला है। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि वक्फे से जो बारिशों का सिलसिला ये जुमे तक जारी रहेगा। और इसी के तनासुर में या इसी के पेश नज़र नदी नालों में तुग़यानी की उन्होंने बात की है। रावी के तमाम नदी नालों में तुग़यानी आ सकती है, चनाब के नदी नालों में आ सकती है, डीजी खान के हिल्स टोरेंट्स और मशरक़ी बलूचिस्तान के नदी नालों में तुग़यानी आ सकती है। और ऐसे में जब दरियाए सिंध पर दरमियाने दर्जे का सैलाब बनता नज़र आ रहा है और फिर FFD, NDMA, PDMA पंजाब ने दरियाए चनाब में भी ऊँचे दर्जे के सैलाब की पेशगोई कर रखी है और दरिया झेलम की आप स्ट्रीम में भी ऊँचे दर्जे की। तो और हिमाचल प्रदेश में भी बारिश हैं, जम्मू और कश्मीर, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में अभी अगले 24 घंटों में शदीद किस्म की बारिश है। अब स्ट्रीम मज़ीद बढ़ सकता है। तो अब डेटा डैम्स का भी मैं आपको बता देता हूँ और फिर दरियाओं की तरफ जाते हैं। देखें, भाखड़ा डैम का जो आज का लेवल है 1588 फीट है, मैक्सिमम लेवल 1685। और भाखड़ा दरिया सतलुज पर डैम है 38,265 क्यूसिक, वहाँ पे अप स्ट्रीम है, डाउन स्ट्रीम 26,857 क्यूसिक है। पोंग डैम का आज का लेवल 1324 फीट है, मैक्सिमम लेवल 1400। और ये पोंग डैम दरिया सतलुज पर है 29,264 अप स्ट्रीम है, डाउन स्ट्रीम 18,508 क्यूसिक। थिन डैम जो दरिया रावी पर है उसका जो करंट लेवल है वो 1657 फीट है, मैक्सिमम लेवल 1731 फीट, 11,140 अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम 8,310 क्यूसिक। और मंगला डैम का जो लेवल है वो 1181 फीट है, मैक्सिमम 1242 और 27,000 अप स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम 8,000। तरबेला डैम का जो लेवल है 1521 फीट, मैक्सिमम 1550, 3 लाख क्यूसिक से ज़्यादा अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम जो है वो 2,82,000 क्यूसिक है। अब तेज़ी से दरियाओं का डाटा शेयर करता हूँ। और इस वक्त भी जब मैं वीडियो व्लॉग ये बना रहा हूँ तो मुख्तलिफ़ जो इलाके हैं जनूबी पंजाब के उनमें शदीद किस्म की बारिश हो रही है और गहरे स्याह बादल हैं, ख़ासकर खानेवाल, कबीरवाला या फिर उससे खानेवाल कबीरवाला से मशरक़ की तरफ भारत की सरहद तक आप समझ लें, इधर फैसलाबाद से कसूर, शेखुपुरा या आगे आप कसूर तक आप
उससे आगे जितने इलाके हैं पाकपतन के, साहिवाल के, बहावलपुर तक, बहावल नगर के, व्याड़ी, लोथरा, खानेवाल, तो इन इलाकों में इस वक्त जो है बारिश बरसाने के वो शदीद किस्म के सबब बन रहे हैं। अब दरियाओं का डाटा मैं शेयर कर देता हूँ। दरिया सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 33 क्यूसेक, इस्लाम सुलेमान की पर 1828, इस्लाम पर 0, रावी में जस्सड़ पर 2035, शादरा पर 11,230, बल्लो की पर 8,070, सिदनई बराज पर 6,532। दरिया चनाब में अभी मराला पर डाउन स्ट्रीम 51,955, खानकी पर 52,944, कादराबाद पर 35,244, त्रिमू बराज पर 15,264 और पांजनाथ पर 2,000 क्यूसिक। दरिया जेला में मंगला डैम से 8,000 क्यूसिक, रसूल पर से अखराज नहीं हो रहा। दरिया सिंध के आप स्ट्रीम में भी इजाफा हो रहा है। सकरदो 1,70,000, पी ब्रिज यानी प्रताप ब्रिज पर 2,65,000, बिशाम पर 2,87,000। तरबेला डैम से जो डाउन स्ट्रीम है 2,84,700 क्यूसेक है और ये निचले दर्जे का सैलाब है और इसमें मज़ीद इजाफा हो सकता है। काबुल दरिया में 50,700 क्यूसेक, काला बाग पर 3,41,173 क्यूसेक। और जैसा कि सामिन मैंने कहा आपको, तरबेला डैम से लेकर गुड्डू बराज तक निचले दर्जे का FFD ने मार्क किया हुआ है और ये दरमियाने दर्जे की तरफ जा रहा है और आप स्ट्रीम में मज़ीद इजाफा हो रहा है, तो उसी वजह से डाउन स्ट्रीम में हो सकता है पहली मरतबा 3 लाख से भी ज़्यादा डाउन स्ट्रीम कर दिया जाए। और फिर काबुल दरिया के ट्रिब्यूटरीज दरिया सवां या दरिया सवां तो रावलपिंडी इस्लामाबाद वाली साइड पे है, रावला डैम। अच्छा, काबुल दरिया की ट्रिब्यूटरीज या दरिया सवात पंजगोरा, उनमें भी शदीद किस्म की तुगयानी कही जा रही है। हो सकता है काबुल दरिया में ज़्यादा पानी हो जाए, डाउन स्ट्रीम तरबेला का बढ़ा दिया जाए, तो ऑलरेडी ये पूरा दरिया जो है 600-700 किलोमीटर के रेंज में जो है 3 लाख की रेंज में खड़ा है, तो ये दरमियाने दर्जे के सैलाब की तरफ तेज़ी से बढ़ रहा है। अब जो है काला बाग 3,41,173 क्यूसेक और चश्मा पर 3,63,956 क्यूसेक और मेरे ख्याल में 3,80,000 पे गालबन दरमियाने दर्जे का सैलाब स्टार्ट हो जाता है। अभी मुझे कंफर्म नहीं है, लगता है ऐसे है। अच्छा, अभी एक मैं चैनल की खबर सुन रहा था कि कमर मचानी के साथ मियाँ वाली में कोई छोटा मोटा मकामी बंद होगा, वो ब्रीच हो गया क्योंकि पानी जब 3,63,000 यानी 4 लाख क्यूसेक के करीब पहुँच रहा है तो ये दरमियाने दर्जे का है, तो वो मकामी बंद टूटना ही था। शायद जो मेन बंद हैं वो प्रोटेक्शन बंद वो महफूज होंगे क्योंकि इतना पानी अभी तो है नहीं, लेकिन सूरत हाल वही बन रही है। तौसा बिराज पर जो पानी की आमद है वो 3,35,000 क्यूसेक पे पहुंच चुकी है और डाउन स्ट्रीम 3,18,584 क्यूसेक पर है। और तौसा के दोस्त अब आप ज़रा सुन लें, या आगे के लोग देखें, 3,63,000 पे डाउन स्ट्रीम जो है वो चश्मा का जा चुका है और आप स्ट्रीम तो दरमियाने दर्जे का है, वो कुछ नहरों को दिया जा रहा होगा जिसमें चश्मा जेलम लिंक किनारे और CRBC में वो कुछ जाता है, कोई मेरे ख्याल में 15-20 हज़ार शायद छोड़ रहे होंगे, तो वही ना दरमियाने दर्जे का आप स्ट्रीम बन गया। अब आप अंदाज़ा करें कि 3,63,000 डाउन स्ट्रीम जो आगे की तरफ आ रहा है चश्मा से और फिर तौसा में बीच में कितना सफ़र है, बहुत ज़्यादा सफ़र बनता है। और तौसा जो है वो 3,18,000 पे जा चुका है और पीछे अभी कम ही नहीं हो रहा, तो आप समझे कि तौसा का अगले 5-6 रोज़ में तो लेवल ही कम नहीं होगा ना, ऊपर जाएगा, या स्टेबल बरकरार हो जाएगा, यही से ऊपर जाएगा। और मुझे लग रहा है ये 3.5 लाख की तरफ जा रहा है। गुड्डू पर 1,39,571 क्यूसेक और गुड्डू का जो लेवल है वो भी अब ज़ाहिर सी बात है बढ़ना शुरू हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता। और जब तौसा 3.5 पर जा रहा है और इसी 3.5 पे इसी दौरान कल रात गए या कल परसों तरसों जिस तरह से कहा जा रहा है कि बारिश नदी नालों में फिर पानी आ गया, तो ये 4 या 4.5 4.25 तक जा सकता है। तो फिर गुड्डू भी उस हिसाब से जाएगा। और मतलब गुड्डू आप बीच में 50-60-70 हज़ार ज़ाया कर लें तो उतना गुड्डू पर बनेगा। अच्छा, सक्खर पर 75,270 क्यूसेक और कोटरी पर जो है वो 1,35,000 कोटरी पर 1,35,000 मुँह से निकल गया, तो हो भी सकता है आगे अगले चंद रोज़ में। 15,765 दोपहर को था, अब फिर थोड़ा कम कर दिया गया, 13,513 क्यूसेक वहाँ पर है। अब मैंने डाटा इरसा का लिखा नहीं है, मेरे ख्याल में कोई इतनी ज़रूरत ही नहीं है। तो चलें जी, बहुत शुक्रिया। जाते हुए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, कोई नई अपडेट आएगी तो फौरी तौर पे मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अल्लाह हाफिज़।